है दोस्तों, नमस्कार। आजकल बहुत सारे लोग शादी या पार्टी में कैजुअल ड्रेसेस पहन कर जाते हैं। ऐसा इसलिए होता है कि ज़्यादातर लोगों को कैजुअल और फॉर्मल वेयर का अंतर नहीं पता होता, इसलिए इसकी डिटेल इन्फॉर्मेशन आज हम लेने वाले हैं। जैसे कि कैजुअल वेयर क्या होता है, फॉर्मल वेयर क्या होता है, कैजुअल और फॉर्मल का डिफरेंस क्या होता है, कैजुअल वेयर कहाँ पहनने चाहिए, फॉर्मल वेयर कहाँ पहनने चाहिए, ऐसा सब कुछ आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं। उससे पहले अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन भी प्रेस करें। पहले देखते हैं कैजुअल वेयर क्या होता है। दोस्तों, जो कपड़े हम रोज पहनते हैं और हमारे बॉडी को बहुत ही आरामदायी महसूस करवाते हैं, उन्हें कैजुअल वेयर कहते हैं। कैजुअल वेयर की बनावट ऐसी होती है जिससे बॉडी को कम्फर्ट और रिलैक्स फील हो और बॉडी को ज़्यादा फिट ना हो, जिससे हम थोड़ा बहुत काम कर सकें। अब देखते हैं फॉर्मल वेयर क्या होता है। दोस्तों, जो कपड़े किसी महत्वपूर्ण वजह से पहनते हैं उसे फॉर्मल वेयर कहते हैं। उदाहरण के लिए शादी, पार्टी इत्यादि। ये कपड़े औपचारिक होने के कारण ऑफिशियली इनका यूज़ ज़्यादा होता है, जैसे कि ऑफिस ड्यूटी, ऑफिस मीटिंग इत्यादि। फॉर्मल वेयर हमें शरीफ बना देते हैं, जैसे कि गले में टाई वगैरह, लेकिन ये पहनकर हम फिजिकली एक्टिविटी वाला काम नहीं कर सकते। अब देखते हैं इनमें क्या अंतर होता है। दोस्तों, कैजुअल वेयर और फॉर्मल वेयर ये दोनों भी एक मुख्य ड्रेस कोड है और ये एक दूसरे से बहुत ही अलग होते हैं। कैजुअल वेयर कंफर्टेबिलिटी, आराम, इस पे ज़्यादा ध्यान देता है और फॉर्मल वेयर स्टैंडर्ड, शान बढ़ाना, इस पे ज़्यादा ध्यान देता है। इसके साथ साथ आपको दोस्तों से मिलने वक्त, पार्टी में, ट्रैवल में, शॉपिंग में कैजुअल ड्रेस पहनने चाहिए और ऑफिस के कामों में, शादियों में, डिनर में फॉर्मल ड्रेस पहनने चाहिए। दोस्तों, कैजुअल ड्रेस में टी शर्ट, शर्ट्स, जीन्स, समर ड्रेसेस का इस्तेमाल आप कर सकते हैं और फॉर्मल ड्रेसेस में ड्रेस शर्ट, ड्रेस कोट, टाई, ट्राउजर का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। दोस्तों, शूज़ की बात करें तो कैजुअल वेयर में स्नीकर्स, लोफर्स, चप्पल, सैंडल आप यूज कर सकते हैं। फॉर्मल वेयर में ब्लैक शूज़ या स्किन कलर के शूज़ आप यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं ऐसे एक नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।